I was coming back from the shoot. My hands were full. I had bags in my hands. तो फोन ऐसे कान पे था. मैं बात कर रही थी. मेरे हाथ में सामान था. मैं जा रही थी. एक आदमी सामने से आया. He just grabbed my boobs and he left. There are women who don't want to have a child and they still feel happy. Yeah. And they still feel their life is complete. हमारी लड़की संस्कारी लड़की ने नवारी साड़ी पहन ली तो अच्छा है. अगर उसने बिकिनी पहन ली तो नहीं अच्छा. अगर एक मैन वुमन इंटीमेट सीन आप देखते हो तो डू यू सिट इन डिस्कस अबाउट इट? यू डोंट, राइट? देन व्हाई डू यू डू दैट? जब पहला सीजन रिलीज हुआ उसके बाद वो क्लिप एक छोटी सी वायरल हो गई थी. दैट वाज द फर्स्ट टाइम आई गॉट ट्रोल्ड एवर ऑन सोशल मीडिया. ओह शिट, योर हस्बैंड डजंट सैटिस्फाई यू से लेके तुम्हारी माँ ने तुमको संस्कार नहीं दिए, तुमने पूरी महाराष्ट्र को नीचा दिखा दिया. Hi, I'm Priya Bapat and you're watching me on Hot Reply. ये देखिए मेल फेमिनिस्ट पे ले आए हैं प्रिया बापट जी को. कैसी हो आप? Hi, I'm good, Siddharth. How are you? ये पहले आके हमारे बारे में अच्छी चीजें बोल रही थी तो इन्हें रोक लिया था हमने. तो आप जो अच्छी चीजें बोल रही थी, शो देखा है आपने और ऐसे सब, वो आप बताओ. मुझे बहुत अच्छा लगता है शो, मैं देखती हूँ. What I really like is that every woman has her story and it is different but it is still the same. You know, मुझे लगता है कि शायद हम 2024 में है तो शायद अब सबकी स्टोरीज अलग होंगी. नहीं, ऐसे कुछ नहीं होगा, पर वो नहीं है. एंड इट हिट्स यू लाइक इट्स सो बैडली दैट इट्स लाइक आज भी हम वही प्रॉब्लम्स डिस्कस कर रहे हैं जो शायद हम 50 साल पहले डिस्कस कर रहे थे. वही मैं जब भी महिलाओं से ये पूछता हूँ ना कि आपके साथ कभी रस्ते चलते कुछ बुरा इंसिडेंट हुआ है तो, और महिलाएं कमेंट्स में बताती हैं कि आप क्यों लड़ रहे हैं, नॉट ऑल मेन क्यों बोल रहे हैं, अभी भी हो रहा है ना. हाँ हाँ, मैंने एक्चुअली मैं लाइफ में पहली बार शेयर करूंगी. मैंने शायद ये कभी किसी से शेयर नहीं किया. माई पेरेंट्स ऑब्वियसली नो, माई हस्बैंड नोज. दिस इज एन इंसिडेंट इन 2010. ये मुंबई की बात हो रही है, दादर की बात हो रही है, मेरे घर के सामने वाले गली की बात हो रही. आई एम नॉट इवन गोइंग एनीवेयर एल्स. तो मोस्ट कंफर्टेबल लोकेशन ना, मोस्ट कंफर्टेबल, मोस्ट सेफेस्ट प्लेस. आई वाज कमिंग बैक फ्रॉम द शूट. माय हैंड्स वर फुल. आई हैड बैग्स इन माय हैंड्स एंड मैं चल रही थी. मैं पता नहीं, मैं किसी से बात, मेरे फ्रेंड से बात कर रही थी. तो फोन ऐसे कान पे था. मैं बात कर रही थी. मेरे हाथ में सामान था. मैं जा रही थी. एक आदमी सामने से आया. ही जस्ट ग्रैब्ड माय बूब्स एंड ही लेफ्ट. ही जस्ट लेफ्ट. It took me 3 seconds to realize what just happened. I just stood there. I didn't realize what happened. I looked back and he was not there. He ran. In a flash of a second, he was gone. I went home. Unfortunately, my mom wasn't around. My dad was there. I didn't know how to tell this to my father. Main ro rahi thi, ro rahi thi. My father asked me what happened. And I told him what happened. And when I saw my father, he felt so helpless. At that moment, he felt so bad about him being a man at that point of time. And he didn't know what to do. He couldn't pacify me or he couldn't say that, nee, nee, ho jayega, bacha, hota hai, hota hai. He didn't want to say all of that. But he neither could he protect and say that, ye tumhare saath nahi hona chahiye tha, main usko maruga. Kaise? Kya karoge? Main bhi aapke pitaji jaise soch raha tha ki hum itni koshishen karte hain, aur kya kare? Aur wo vyakti jo ye karke gaya, uska uddesh kya tha? I think he just wanted to have some fun. He just saw a woman walking with occupied hands and he knew ki ye kuch nahi kar payegi abhi. I think the feeling that I was helpless and he could enjoy, I think that probably was much a bigger high than anything else. Ke aap kuch nahi kar sake. Tab se leke aaj tak, agar mujhe kisi ki nazar bhi buri lagti hai na, I feel like ye aake mujhe touch kare, main usko pakdu aur maru. Tab ka jo gussa hai, wo ab tak hai mere. But thank you for sharing. What you didn't see were her eyes going a little moist and her hands actually shivering. Oh, they are cool, by the way. And that stems from the patriarchy, na? It does. Unfortunately, we live in a society where it does. A lot of times, mothers only feed that in. वो माँ ही अपने बच्चे को ऐसे बड़ा करती है कि लड़की की तरह रो मत. क्यों? क्यों रो मत? Why are you teaching your child to not to express or not be vulnerable? और अगर रोता है तो वो कमजोरी क्यों है? हाँ, रो लो, वो भी एक्सप्रेशन है. जैसे आप गुस्सा होते हो तो एक्सप्रेशन है, आप मारते हो तो भी एक्सप्रेशन है. तो अगर मारने का एक्सप्रेशन सही है तो रोने का एक्सप्रेशन भी सही है. Moms are also fed this. तूने बेटा किया, congratulations. Right. दो बेटी की, असा कसा. And moms are then continually fed it. Yeah. By the friends, कि अरे तेरे तो दो बेटे हैं, तू तो आराम की जिंदगी पे है, तू तो खुश रहे, like your in-laws must be proud. But I think इसके लिए ना, break करने के लिए, we need men who believe in it. Like I feel my father,
मेरी बड़ी बहन है और मैं सेकंड चाइल्ड हूँ, तो मैं भी लड़की पैदा हुई, तो मेरी दादी ने बोला कि अच्छा दूसरी भी लड़की ही है. देखा. हाँ, माय फादर व्हेन ही रियलाइज दैट दूसरी भी बेटी हुई है और शायद ऐसे हो सकता है, पापा के भाई को दो बेटे हैं और मुझे दो बेटियां हैं, तो शायद मेरी ये दूसरी बेटी है ना वो लोग नाखुश ना हो. He named me Priya because Priya in Marathi is Priya, yeah. The person who will be loved by everyone. I genuinely feel very proud that I am the most loved child in my entire family. मैं ये भी देखता हूँ, दो लड़कियों वाला household ना अलग चमकता है, क्योंकि हाँ, तीन महिलाएं हैं effectively. उस घर के मर्द को फेमिनिस्ट बनना ही है. हाँ, मैंने बचपन से मेरे पापा को घर पे काम करते देखा है. My father had a transport business along with the job that he had. He quit. उसके बाद ही was running his business and we were okay for a year or so. और तभी कुछ RTO का एक rule निकला था कि इस साल के पहले वाले सारे transport vehicles को discard किया जाए. Shit. और हमारे सारे tempos discard हो गए. And we didn't have money at that time. इतना देखा है उस time how you treat your family is very important and especially your daughters. My dad and my mother made both of us sit down. We were hardly some 10 years old or 8-9 years old, बिठाया और उन्होंने पूछा, what do you think? हमें चाचा से पैसे लेने चाहिए कि नहीं लेने चाहिए? What is your opinion? I don't know whether it mattered to him or whether I was going to give him some great जवाब जिसकी वजह से life change होने वाली है, मैं और मेरी बहन दोनों. But they felt it is important for them to know what their children feel about it. मैं पैसे लूंगा लेकिन अगर मेरी बेटियां उससे खुश नहीं हैं और उनको वो प्रेशर में बड़ा होना है कि चाचा के पैसे लेके मेरे बाबा ने मेरी परवरिश की, ही डिडंट वांट दैट. ही वांटेड हिज सेल्फ रिस्पेक्ट टू बी केप्ट इंटैक्ट एंड प्लस ही वांटेड टू गिव अस रिस्पेक्ट, एंड दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इन एनी रिलेशनशिप, बी इट फादर मदर डॉटर, कुछ भी हो, शादी हो, हस्बैंड वाइफ, कुछ भी हो, इवन इफ यू आर नॉट मैरिड, लिव इन रिलेशनशिप हो, फ्रेंडशिप हो, कुछ भी हो, इट्स जस्ट द रिस्पेक्ट दैट यू नीड. मैंने कभी देखा ही नहीं है कि मर्द घर में काम नहीं करते. मेरे पापा सब करते हैं यार, आज तक सब करते हैं. ही मेक्स अमेजिंग चाय, ही मेक्स अमेजिंग पाव भाजी, अमेजिंग खिचड़ी. मतलब मैं तो कभी कभी मम्मी को बोलती थी कि तुम मत बनाओ, प्लीज पापा को बना दूँ उनके हाथ का खाना. आई फील कि जैसे माएँ लड़कियों को इंडिपेंडेंट होने के लिए कुकिंग सिखाती है, वैसे मैं तो बोलते बचपन से ये शिक्षा लड़कों को भी मिलनी चाहिए, ताकि जब मैं घर थक के घर पहुंचूं, अगर मेरी कुक नहीं है, मेरे हस्बैंड घर पे, तो वो मुझे गरम गरम रोटी परोसे, मुझे बहुत अच्छा लगेगा. मेरे को ये बताओ कि आप इतना हमेशा से खुल के बोलती थी या ये एवोल्यूशन रहा है? नहीं, हमेशा से. हाँ, क्या? हमेशा से. मुझे डर नहीं लगता अपने मन की बात बताने के लिए. मैं कभी फेयरनेस क्रीम एंडोर्स नहीं करूंगी जिंदगी में, कभी नहीं करूंगी. एंड दिस आई टुक अ स्टैंड इवन व्हेन आई वाज डूइंग टीवी कमर्शियल्स कि मैं नहीं करूंगी यार, हर स्किन ब्यूटीफुल होती है, मैं क्यों लोगों को बोलूं कि तुम गोरे हो जाओ. एज अ टीनेजर आई टुक दैट स्टैंड, आई सेड नहीं करना है. क्यों करना है? ब्राइट क्यों करना है? हु सेट्स दीस ब्यूटी स्टैंडर्ड्स? फीड कह रहे, बहुत जोर से फीड किया. हां, आई ऑल्सो फील दैट फॉर बॉडी टाइप्स. Why can't we accept all every body type? Obviously, it took me a lot of time to accept myself the way I am, because I don't fit into that model figure. Yeah, I'm a proper Indian pear-shaped body, which I like curvy woman. I am. I know that my genetics is such. My dadi was like that. My bua is like that. So I'm like that, and it's okay. बहुत ज़्यादा पते की बात है. रिस्पेक्ट कीजिए यार. लेकिन जो आप चाइल्ड एक्टिंग की, तो उससे एक्सेलरेटेड ग्रोथ देखने को मिली है? कभी रेट्रोस्पेक्ट में सोचती हूँ कि उसकी वजह से थोड़ा ग्रोइंग अप बिकेम फास्टर? मुझे लगता है कि मैं धीरे धीरे ग्रो हुई. ऐसे नहीं है कि आई वॉजेंट मैं एक्सप्रेस नहीं कर रही थी एंड आई एम एन इंट्रोवर्ट और एनीथिंग. 2013 में मैंने एक फिल्म की थी मेरे हस्बैंड के साथ, मराठी फिल्म टाइम प्लीज, और तभी मुझे मेरे हस्बैंड को ही किस करना था ऑन स्क्रीन एंड आई वॉज सो शाय. ऐसे नहीं करूंगी यार, ये क्या है, ये नहीं करना मुझे. था तो मेरा हस्बैंड ही, बट फिर भी. एंड टुडे आफ्टर आई हैव डन इट कपल ऑफ टाइम्स, आफ्टर आई थिंक व्हेन यू रीड मोर, व्हेन यू वॉच मोर स्टफ, व्हेन यू एक्सपीरियंस मोर इन लाइफ, व्हेन यू डू पार्ट्स दैट आर नॉट लाइक यू बट दे आर समथिंग डिफरेंट, जो आपके सारे जजमेंट्स ब्रेक कर दे इंसान के बारे में, सवाल वो आपको ज्यादा ग्रो करते हैं.
So because City of Dreams में Purnima Gaikwad is a lesbian character and I don't see a point here. Why do people need to sit and discuss that? Do you discuss that you are a straight man and you are a straight woman? Yeah, you don't. अगर एक मैन वुमन इंटीमेट सीन आप देखते हो तो डू यू सिट इन डिस्कस अबाउट इट यू डोंट राइट देन व्हाई डू यू डू दैट आई मीन इट्स एन इंडिविजुअल चॉइस राइट मेरा चॉइस है मैं जिसके साथ प्यार करना चाहूं मैं करूंगी यार सवाल तुम क्यों जज कर रहे हो जो पुटरे कर रही है महिला वो अपना कितना सप्रेशन दिखा रही है जब वो अपने पति के साथ होती है यही तो बात है कि आप इवॉल्व भी तो आपकी वो दोस्त का सीन जिसमें वो प्राइम मिनिस्टर वाली बात होती है कि उसको द पर्सन आस्क्स हर कि डू यू वांट टू बी प्राइम मिनिस्टर एंड द स्टेटमेंट आई हैव रिटन इट डाउन समवेयर आई वांट पावर विदाउट स्क्रूटनी तो आई वाज लाइक यार क्या कड़क बात बोली है सब महिलाओं ने यही तो बोलनी है कि मेरे को बिना स्क्रूटनी पावर दे दो I know, I don't know if this is relevant. It's not exactly that, but I always feel कि ये सवाल सिर्फ हमें क्यों पूछे जाते हैं. And the question is that, how do you manage household and your career? Do you ask this to my husband? You don't. हमारे दिमाग में ऐसे bifurcation क्यों कर देते हैं कि domestic responsibilities ये औरतों की ही हैं. वो अगर काम करे तो बहुत अच्छा है. पर घर संभाल के काम कर रहे हैं ना वाओ वाह वाह नहीं कर नहीं संभालना है घर मुझे सिर्फ काम करना है सब ओवर अचीवर बनो ना भाई ये महिलाओं का जिम्मा क्यों है ओवर अचीविंग का अगर मुझे करना है दोनों तो ग्रेट अगर मुझे नहीं करना है तो ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी आप क्यों मुझ पे थोप रहे हो लेट मी चूज लाइक हाउ अ मैन हैज अ चॉइस ऑफ चूजिंग ओनली हिज करियर एंड नॉट द हाउस होल्ड और अ डोमेस्टिक रिस्पॉन्सिबिलिटी व्हाई अ वुमन डजंट या ऑफ कोर्स I think today it is changing a little bit, but I still don't feel that it's changed a lot. जब आपको brief ही मिला COD का तो and City of Dreams on Call of Duty कि to just say कि यार there is lesbian sex written and your character is genuinely this person and it is an evolution. तब how are you taking it in and how are you learning to become a better portrayal to that character? When I read the character brief and I knew that it's going to be a lesbian character, I said, oh, fair enough. तो क्या? जैसे मैं हूँ वैसे वो है. It's simple. I think it's only when you start portraying those characters on screen, you actually have to be physically intimate with another woman on screen, right? It's not a cheat shot. You are actually kissing a woman. But I think tab na do cheezein hoti hai. Ek, aap intimacy or sex is idea ke baare mein hi less judgmental ho jate ho. Second, I think tumhare khud ke inhibitions chale jate hain. So when I did that scene, I obviously wasn't, in my head, I was thinking that because I also have to express that I'm enjoying it, right? Yeah. How will I do that? So I tapped into the memory of how I would feel if my husband kisses me. And then that pleasure would come on your face. That's how you try. But the best part is that you try and understand the emotion behind it, then the act. It's very mechanical, आप लोगों को बता दें। हाँ, वो तो बड़ा mechanical होता है। And for Nagesh sir, तो he breaks it down in such a way that ये इधर हाथ लगाएगी, ये इधर हाथ लगाएगी, ये इधर हाथ लगाएगी, ये आपको चलेगा, हाँ चलेगा, consent है, okay, take, एक take हुआ, okay, नहीं हो रहा है, ये angle से लेते, ये angle से लेते, okay, take. I think ना वो first take is very crucial to break the ice. वो हो गया, फिर आप अच्छा चलो अभी तो बहुत मैकेनिकल होता है एंड फॉर दैट यू ऑल्सो नीड टू हैव द ट्रस्ट इन योर टीम मुझे पता है कि यहाँ से कुछ गलत सिग्नल्स नहीं होने वाले हैं कोई किसी और नजरिए से मुझे दिखने वाला है कोई एक्सटर्नल डिवाइस लेके रिकॉर्ड नहीं करेगा कोई रिकॉर्ड नहीं करेगा yeah. मेरे मन में एक बार भी सवाल नहीं आया कि ये लेस्बियन कैरेक्टर है तो मैं क्यों प्ले करूँ व्हाट विल पीपल थिंक ऑफ मी एंड ये हुआ एक्चुअली व्हेन जब भी पहला सीजन रिलीज हुआ उसके बाद वो क्लिप एक छोटी सी वायरल हो गई थी विच वॉज ओनली दैट सीन विदाउट एनी कॉन्टेक्स्ट जस्ट दैट सीन विच कम्स इन द सिक्स्थ एपिसोड वो जब आया तब कमेंट सेक्शन आप जाके पढ़ना चाहिए दैट वॉज द फर्स्ट टाइम आई गॉट ट्रोल्ड एवर ऑन सोशल मीडिया योर हस्बैंड डजंट सेटिस्फाई यू से लेके तुम्हारी माँ ने तुमको संस्कार नहीं दिए से लेके तुमने पूरी महाराष्ट्र को नीचा दिखा दिया गिरा दिया से लेके बहुत कुछ मैंने इतना पढ़ा इतना सुना कि मुझे लगा कि मैंने इतना क्या गलत किया एंड अगेन गई आपने अपना काम अच्छे से किया और आप घर आ गई सो गई और मैंने तो करते वक्त ये सोचा भी नहीं था कि लोग ऐसे सोचेंगे दैट वाज वन मोमेंट एंड अबी नाउ दिस आई डोंट नो हाउ आई make Maharashtrians less proud of me by wearing a bikini on the beach. I really have no idea about that. K
कि हमारी लड़की, संस्कारी लड़की ने नवारी साड़ी पहन ली तो अच्छा है, अगर उसने बिकिनी पहन ली तो नहीं अच्छा. My point was that मुझे ये करना है खुद के लिए, because I wanted to feel good about my own body, accepting the way I am, accepting my body type, and I wanted to wear a two-piece bikini and see how I look. Yeah, I wanted to do that. I never done that in my life till date. मैंने खुद के लिए किया, मुझे अच्छा लगा, मैंने पोस्ट किया. तुमको अच्छा नहीं लगा, ठीक है. मन देखो, skip करो. I'm just saying this that this is how people think. प्रिया, आपने इतना खुल के और इतने अच्छे से हमें बताई चीजें, तो हमें थोड़े से और सवाल थे रिलेशनशिप को लेके. व्हाट आर द थिंग्स दैट अट्रैक्टेड यू टू उमेश? आई थिंक द फैक्ट दैट ही इज जस्ट नॉट लाइक मी. मैं इतनी बकबक करती हूँ, वो बिल्कुल शांत है. मैं इतना एक्सप्रेस करती हूँ, वो उतना ही शाय है, इंट्रोवर्ट है. तो मुझे उसको बोलना पड़ता है, भाई बोल, तेरे मन में क्या है बोल, मैं झांक के नहीं दे सकती. तो आई लव यू वो बोले थे? नहीं, मैं बोली थी. वही तो, इसलिए पूछा. आई लव यू भी मैं बोली, प्रपोज भी मैंने किया, सब एक नंबर. और मुझे ये पता है कि अगर मैं नहीं करती तो शायद ये इंसान मुझे कभी आके पूछता नहीं, बिकॉज ही इज सो शाय. ही इज लाइक, पता नहीं उसको चाहिए कि नहीं चाहिए, व्हाई शुड आई गो एंड यू नो पुश माय फीलिंग्स. नहीं, एक्चुअली उतना नहीं था. आई वॉज वेरी, मैं बहुत ऑब्वियस कर रही थी कि भाई मुझे तेरे साथ लफड़ा करना है. तो आजा मेरी जिंदगी में. तो मैंने ही मैसेजेस करना चालू, तभी ना मेरे पास वो नोकिया 3315 था. सो आई बॉट माय फर्स्ट फोन फ्रॉम माय ओन पॉकेट मनी एंड से, मतलब वो शूटिंग के लिए वो ट्रैवल अलाउंस करके पैसे देते ना, उससे बचा बचा के मैंने मेरा पहला फोन लिया था. और उसी से मैं प्रीपेड भी करती थी. तो प्रीपेड था मेरे पास, पोस्टपेड नहीं था. तो प्रीपेड में ना कभी कभी ऑफर्स आते थे 9 to 9 फ्री. Yes. SMS फ्री. अगर आपने ये वाला रोमांस नहीं किया है तो आप फोमो में जी जाएं. तो मैं उसको मिस्ड कॉल देती थी और फिर टेक्स्ट मैसेज भेजती थी, वो सॉरी सॉरी गलती से लगा. देन ही यूज्ड टू कॉल बैक एंड देन वी यूज्ड टू चैट. फिर बच्चों की बातें नहीं आती, अब आपकी शादी हो गई, इतने साल हो गए वगैरह. बहुत ही आती. हाउ डू यू टैकल? व्हाई डू वी फील दैट योर लाइफ कम्स अ फुल सर्कल इफ यू आर married and if you have a child? And I mean, there are women who don't want to have a child and they still feel happy. Yeah. And they still feel their life is complete. Mera aur Umesh ka koi bhi couple photo dekhe to niche aapko kam se kam 5-6-7 comments to aise dikhenge ki aap kab bachcha paida kar rahe ho, shaadi ko 12 saal ho gaye, hame aapka bhi ek beta beti dekhni hai. I don't think ye Umesh ke photo ke niche comments aate. ये एक्सपेक्टेशन मुझसे है ऑब्वियसली, बिकॉज आई एम अ वुमन. आई फील दैट ओके, व्हेनेवर आई हैव टू आई विल, आई मीन इफ आई डोंट हैव टू आई वोंट. सो उमेश एंड आई, वी डू अ प्ले टुगेदर एंड इट्स अबाउट रिलेशनशिप्स, इट्स अबाउट मैरिज, इट्स अबाउट टू डेज रिलेशनशिप्स. तो शो के बाद लोग आते हैं मिलने के लिए. एक उस दिन एक आंटी आई थी, उन्होंने बोला अभी एक गुड न्यूज चाहिए. Yeah. तो मैं बोला अभी तो सारे अवार्ड्स मिले, मिल गए ना गुड न्यूज. दैट्स वेरी गुड न्यूज. She said, nahin, nahin. She didn't leave. She didn't budge from her question till I answered. She was so hell-bent that she wanted to know ki main bachcha kab paida karungi. I was like, auntie, mere mummy ne bhi kabhi mujhse ye nahi pucha. Aap please ye sawal mujhse mat karo. So recently, maine polka dot black dress ka photo dala tha. उसके नीचे अच्छा प्रिया बापट प्रेग्नेंट है. दे सेड दैट अनुष्का शर्मा जब भी प्रेग्नेंट थी तब उसने पोल्का डॉट ड्रेस पहना था. ये तो मेरे को मतलब अगर तुमने पोल्का डॉट ड्रेस पहना है तो तुम प्रेग्नेंट हो. आई सेड ओके इफ यू थिंक सो, बट आई डोंट थिंक आई हैव अ गुड न्यूज़ टू गिव यू. दिस गुड न्यूज़ ऑडियंस की एनालॉजी कभी-कभी कड़क होती है रे. देन हाउ आर यू लर्निंग अबाउट प्लेजर? इज जस्ट हियरसे फ्रॉम योर गर्लफ्रेंड्स? आई थिंक यस, बट आई आल्सो थिंक my husband, because I started dating when I was 18. Yeah. I ended up marrying the same guy. So it's almost mera aadha life uske saath hai. Fair. To shayad usi ne mujhe sab sikhaya. Fair enough. sab udhar se hi hua. So good. And the tatpar hai jo main bolna chah raha hu, ye hai ki agar aap apne partners ke saath communicate karoge, haan, to aap ek bahut khushhal jeevan pa sakte ho. Even yeah. around sex. I mean, why is it not important to talk about ki aapko ye pasand aa raha hai ki nahi pasand aa raha hai? ये करना भी है कि नहीं हमें? Like I realize a lot of women don't like to go oral and it's yeah. completely okay. Okay, yeah. But porn में तो वो प्रक्रिया ऐसे है ना कि you kiss and then you remove clothes and immediately next the woman has to go oral and I'm just like, oh, ऐसे होता रहेगा. That was my understanding. But I never watched porn. I first had sex and then I watched porn. मैंने देखा ही नहीं था. I felt, I don't know, again this is whether this is conditioning or what.
ऐसे नहीं देखते, टैबू है ये, ये गलत है. द होल आइडिया ऑफ सेक्स इज टू एग्जैजरेटेड इन द पॉर्न व्हेन यू आर वाचिंग द वीडियो. आई थिंक व्हेन यू फील इट, इट्स जस्ट अ नाइस मोमेंट. मूविंग ऑन, ग्रीन फ्लैग्स क्या होते हैं मर्दों में जो आपको जनरली अच्छे लगते हैं? ही रियली अंडरस्टैंड्स एंड रिस्पेक्ट्स माय द नीड्स ऑफ आवर प्रोफेशन, व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट. एंड नॉट जस्ट बिकॉज ही इज एन एक्टर. ऐसे भी बहुत लोग होते हैं कि मैं एक्टर हूं, मैं कर सकता हूं, लेकिन तुम मत करो. It could be about intimacy, it could be about going out to party, anything. Going out to party. उसे पता है कि मैं शायद ज़्यादा ambitious हूँ, उसके ambitions अलग हैं, मेरे ambitions अलग हैं, and to respect that. और वो हमारे रिश्ते के बीच में नहीं आते. I think that is very important. बहुत खूब. Umesh has been raised in a family where he always had a 24-hour help. Both his parents were working. तो उसको बचपन में आदत ही नहीं थी कि खुद का कब उठा के किचन में रख दे. उसको आदत है कि कोई आके उठा के लेके जाएगा. बट वेन आई एंटर्ड, वेन आई टोल्ड हिम दैट आई हैव सीन माई फादर वॉशिंग क्लोथ्स, डूइंग हाउस चोर्स एंड एवरीथिंग, आई थिंक दैट ही वॉज रेडी टू चेंज इज वॉट मैटर्स टू मी. रेड फ्लैग्स क्या है रिलेशनशिप में आपके हिसाब से? ऑपोजिट ऑफ रिस्पेक्ट, ऑफ कोर्स डिसरिस्पेक्ट कंप्लीटली. हमारी रिलेशनशिप में ना किसी का भी अपर हैंड नहीं है. And I think that is very important. There is no power game in a relationship. Yeah. And there should not be a power game in it. So I think that is a red flag. Agar aap bol rahe ho ki main controlling hoon ye situation mein aur ye relationship mein, mere hisab se ye relationship chalta hai, to actually relationship nahi chalta hai. Wo nahi work hota hai. It has to be do pahiyon ka gaadi. You can't say that I run this. You don't. Yeah. When you think that you are running this, you have lost that battle, you have lost that relationship. Yeah. There's no relationship then. Then you are the it's boss. A it's a dictator. Yeah, yeah, it's a power game. So I think it's power in any situation. और वो ना सब मुझे लगता है कि हर चीज आके वहीं अटकती है कि मुझे कहाँ importance. मेरी बस दो ही expectations है जो मैं repeatedly बोल रही हूँ. It's just respect. I think you just be थोड़ा थोड़ा ज़्यादा समझो कि सामने वाला इंसान भी उतना ही इंटेलेक्चुअल पावरफुल अंडरस्टैंडिंग केपेबल है जितना आप खुद को समझते हो. मर्द अच्छे एलाइज कैसे बन सकते हैं? आई थिंक द मोर टाइम यू स्पेंड टुगेदर यू विल अंडरस्टैंड. द मोर टाइम यू स्पेंड टुगेदर विद अ वुमन, दे कैन बी कंपैशनेट, दे कैन बी लिटिल मैच्योर एंड से दैट अच्छा तुमको ये माइंडफुल, यू कैन हैव दैट प्रॉब्लम. आई अंडरस्टैंड. आई डोंट लाइक दिस इन एन आर्ग्यूमेंट वेयर यू से दैट तुमको तो यूट्रस नहीं है, तुम कैसे समझोगे मेरे. हाँ मुझे पता है, मुझे ही यूट्रस है, मुझे ही वो होने वाला है. जैसे हमारी अपब्रिंगिंग अलग है, हर लड़की की अपब्रिंगिंग अलग है, जैसे वैसे ही हर लड़के की अपब्रिंगिंग भी अलग है. सो यू ऑल्सो एज अ वुमन हैज टू अंडरस्टैंड दैट ही ऑल्सो कम्स फ्रॉम अ डिफरेंट फैमिली मैन, ही हैड अ डिफरेंट चाइल्डहुड देन यू, वॉट इज योर्स. तो जैसे आप एक्सपेक्टेशन रखते हो कि वो आपको समझे बिकॉज आप औरत हो, आपको भी ये समझना चाहिए कि भाई इस मर्द को कभी किसी ने बताया नहीं है. Yes. तो लेट मी टेल हिम. यस, व्हाई नॉट, व्हाई नॉट आस्क फॉर इट. तुम ये एक्सपेक्टेशन मत रखो कि आपके बिना बोले सामने वाले को सब समझ जाए. अगर नहीं समझ रहा है तो आप बिठाओ उसको, समझाओ उसको, बताओ कि भाई ये प्रॉब्लम होता है, ये होता है, नाउ प्लीज बी कंसिडरेट इन दिस टाइम. आप समझो, वो समझ जाएगा भाई. उसको बचपन से अगर किसी ने नहीं बताया तो वो क्या ही करेगा. दिस इज अ पैट्रियार्कल सोसाइटी, नो दैट our sons are raised in such a way. Yeah, they are so far away from it. Yeah. क्या बोलना बंद कर देना चाहिए मर्दों को? लड़कियों की तरह रोना मत. नहीं यार, मुझे नहीं अच्छा लगता ये लाइन. I genuinely feel that cry or venting out or letting those tears roll down is a great expression. बहुत relief होता है भाई. और मुझे तो वो दोनों तरफ होता है. मैं खुश हो जाऊँ तो भी मैं रो पड़ूंगी, मैं बहुत बुरा लगा तो भी मैं रो पड़ूंगी, मैं तो गुस्सा आया तो भी मैं रो पड़ूंगी. Same person. And it's not really important that this doesn't make you strong that I can hold back my tears. So उसमें क्या है? उसमें बड़प्पन ही नहीं है. I can hold back is not great. Yeah. गला दर्द होता है यार, रो लेना. हाँ वो भी सही है. पर क्यों? आई थिंक दैट वी नीड टू चेंज. थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द शो. कैसा लगा आपको? लवली, आई एंजॉयड इट. थैंक यू सो मच फॉर बीइंग ऑन द शो. थैंक यू. बाय करो. हाँ, हॉटरफ्लाई को सब्सक्राइब करो. बोलो हॉटरफ्लाई को सब्सक्राइब करो. लाइक करो. लाइक करो. कॉमेंट करो. कॉमेंट करो. बाय. और ये वीडियो सबके साथ शेयर करो. बन गई कॉन्टेंट क्रिएटर.